I got a little surprise for you guys today. Is it? Assalamu alaikum, khawateen o hazrat. Aaj mera dil kar raha hai ki ye main podcast Urdu mein shuru karun. Was that not a good surprise? Oh my god. That was a good surprise. Keep that was a carry on, carry on. Chalo, aaj koshish karte hain Urdu ke. Chalo, theek hai. Theek hai. To, Awais saab, jo hamara ek co-host hai, اور اردو اسپیشلسٹ اس کو میں اجازت دیتا ہوں کہ یہ پوڈ کاسٹ کا آج ٹاپک انٹروڈیوس کرے اور ہمیں جو ہے ہم دونوں کو بتائے کہ اردو کیسے بولتے ہیں. دیٹ کڈ بی اے گڈ پوائنٹ آف ڈسکشن. نہیں نہیں میں بھی اردو کا اتنا خاص ایکسپرٹ نہیں ہوں, بٹ یہ ہے کہ اوبویسلی جب آپ ساری زندگی پاکستان رہے ہیں اور وہاں پہ ایجوکیشن حاصل کریں تو سب کچھ آپ کو, اگر آپ نے ساری زندگی پاکستان میں اردو پڑھی ہے تو پلیز تھوڑا کانفیڈنس کے ساتھ بولیں. میں تو کانفیڈنس سے بولوں گا, آپ کا کیا ہوگا؟ ہم بھی بولیں گے یار, ہم ہم نے پاکستان پڑھا ہوا ہے. بس مذاق تھا. اچھا, آج کا ٹاپک جو تھا وہ ہم کافی ٹائم سے اس کو جو ہے نا پیچھے چھوڑتے جا رہے تھے کہ کسی رائٹ ٹائم پہ کریں گے, بٹ یو نو رائٹ ٹائم کبھی نہیں آتا, آپ نے خود رائٹ ٹائم بنانا ہوتا ہے. سو ٹاپک امپورٹنٹ اس لیے ہے کہ آج کل کے جو یوتھ ہے ان کا ریلیشن شپ اسلام کے ساتھ یا اللہ کے ساتھ کس طرح چل رہا ہے. اس میں ہم نے پچھلے کئی جو اپنی زبان میں دیسی میں کیے تھے ہم نے پوڈ کاسٹ, اس میں ہم نے دیکھا تھا کہ ہم نے کافی ایسی چیزیں ڈسکس کی تھیں جو مطلب کئی دفعہ آپ کا جو ہوتے ہیں علماء کرام ان کی طرف سے کچھ ایسی چیزیں ہو جاتی ہیں جس کی وجہ سے یوتھ پٹ آف ہو جاتی ہے ریلیجن سے. یا اگر کچھ ایسا ہوتا ہے کہ جب آپ بہت زیادہ انوالو ہو جائیں نا اسلام میں, یا آپ بہت زیادہ نمازیں پڑھنی شروع کر دیں, روزے رکھنے شروع کر دیں, مطلب کچھ بھی جب زیادہ اٹیچمنٹ ہو جائے نا تو بندہ خود کو ایسا سمجھنے لگ جاتا ہے کہ یار میرے سے تو اچھا ہے ہی کوئی نہیں. اب سوری ایک منٹ اگر میں آپ کو ٹوکوں, وہ میرا خیال ہے پیٹر پیچھے ہیٹر لگا ہوا ہے, اس کو بند کر دیں. وہ کون سا؟ اٹس رین. او بارش ہے. رین, یا اچھا چلیں پلیز کنٹینیو. اچھا تو آج آپ کو جیسے پتہ ہے کہ ہم بارش میں پروگرام کر رہے ہیں, آواز آئے گی اس لیے آپ نے پریشان نہیں ہونا, یہ اور کسی چیز کی آواز نہیں ہے, بارش ہے کافی تیز ہو رہی ہے جس وجہ سے. اچھا کمنگ بیک ٹو دا ٹاپک, اب جس طرح میں کہہ رہا تھا آپ کو کہ یہ بڑا ایک چیز ہے نا, جس طرح ایک میں عالم صاحب کی بات سن رہا تھا, اب میں یہاں پہ کسی عالم کا نام مینشن نہیں کروں گا, اس کی وجہ پتہ ہے کیا ہے کہ اگر وہ ایک فرقے کا ہوگا تو دوسرے والے شروع ہو جائیں گے یہ دے یہ اسی فرقے کا ہے, یا کسی دوسرے کی بات کروں گا. اور بس پرسنلی میں کافی سارے مختلف علماء کرام کو سنتا ہوں, وہ لازمی نہیں ہے کہ کسی ایک ہی فرقے سے ہوں. ٹھیک ہے, کئی دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ آپ کے اندر ایک جج بیٹھا ہوتا ہے, آپ کو بتا دیتا ہے کہ کون سی بات اچھی ہے کون سی بری ہے. ٹھیک ہے, اسی طرح جس طرح اب آپ کسی ایسے عالم کے پاس بیٹھے ہیں جو ہیٹس سپیچ دیتا ہے. ٹھیک ہے, اب آپ اس کے پاس جب پہلے پہلے بیٹھنا شروع کریں گے نا تو آپ کو پتہ ہوگا کہ یہ بات کیا کر رہا ہے, لیکن آپ جب کنٹینیوسلی وہ بیٹھتے رہیں گے تو آپ اپنا وہ جو ضمیر ہوتا ہے اندر اس کو مارتے رہیں گے, نہیں یار یہ بات ٹھیک کر رہا ہے ٹھیک کر رہا ہے. آپ بھی اس کو نا اپنے آپ کو ایک ایکسٹریم لیول پہ لے جائیں گے, اس کی باتیں آپ کو سچ لگنا شروع ہو جائیں گی. تو اس لیے آپ سنیں ضرور ہر کسی کو, لیکن اپنے عقائد جو ہوتے ہیں وہ آپ نے خود کریٹ کرنے ہوتے ہیں. یہ ایک اور چیز ہے کہ ہم جب اپنے عقائد کسی دوسرے کے اوپر تھوپنا چاہتے ہیں نا تو اس سے ہوتا اور کچھ نہیں ہے, لائک اس نے میری قبر میں تو نہیں جانا, یا میرا سوال میں نے اس کے زندگی کے جواب تو نہیں دینے نا. ہم نے جب مرنا ہے تو ہمارے جو اپنے اعمال ہوں گے وہ ہمارے ساتھ جائیں گے, نہ اس کے میرے ساتھ آ رہے ہیں نہ میرے اس کے ساتھ جا رہے ہیں. آپ کسی کو اچھا مشورہ ضرور دیں, لیکن کسی کے ڈفرینٹ عقائد کی وجہ سے اس کے ساتھ نفرت شروع کر دینا, یا مطلب فرقہ کسی کو کوئی اور ہے تو آپ, ہم دیکھتے ہیں نا کہ کتنی کتنی نفرتیں پھیلائی جا رہی ہیں صرف فرقے کی بیس پہ, صرف جو اس وجہ سے کہ ان کی جو ہیں نا بکنگز وہ چلتی رہیں اپنی تقریر میں. میں کل اسے ایک بتا رہا تھا کہ ایک بڑے فیمس عالم صاحب ہیں جن کی ایک کال لیک ہوئی ہے, وہ لیک کس طرح ہوئی ہے کہ وہ ان کو بک کرنا چاہ رہے تھے تقریر کے لیے, تو جو ڈیمانڈ وہ کر رہے تھے نا جتنے پیسوں کی وہ اتنے دے نہیں سکتے تھے, مطلب کوئی
होंगे, नहीं अफोर्ड कर सकते होंगे, तो उन आलम साहब ने तकरीर करने की हामी नहीं भरी उनसे। तो ये ऐसी चीज़ें हैं ना जो आपको दीन से दूर करती हैं। फिर अब बच्चे हैं वो बड़ों को देख के सीखते हैं, ठीक है, अब बड़े इस तरह की सिचुएशन में जब पड़े होंगे तो वो आप मुझे बताओ ना वो किस तरफ जाएंगे, या तो वो एक्सट्रीमिस्ट बनेंगे जिस तरह वो मैंने जिक्र किया था एक लूटन की मस्जिद का कि वहाँ पे एक बोर्ड लगा हुआ था कि सर्टन टाइप ऑफ पीपल कैन कम इन, या फेथ वॉच, ये एग्जैक्ट वर्ड थे उधर। फेथ वॉच का क्या मतलब है, मतलब सारे मुसलमान हैं ना। फिर इस तरह उस दिन किसी और ने भी जिक्र किया था कि हम किसी ऐसी मस्जिद में गए हैं जहाँ पे वो बड़े हार्शली, मतलब आपके हाथ बांधने का तरीका या पाँव के दरमियान फासला और तरह था, तो वो बड़े हार्शली आपसे पेश आ रहे थे। उसी पॉडकास्ट में ऐसी भी बात हुई थी ना। तो इसका मकसद सिर्फ ये था कि अब होता है ऐसा है ना कि कई दफ़ा हम नमाज़ें वगैरह नहीं पढ़ रहे होते तो फिर हम सोचते हैं कि यार शुरू करनी चाहिए, ठीक है। अब एक बात मुझे बड़े अच्छे तरीके से याद है, मैंने सुनी थी कि जब आप इबादत अगर आपने करनी है ना तो उसे आदत बनाएं पहले। आदत बनेगी तो आपकी इबादत खुद ब खुद शुरू हो जाएगी। आदत बनाने के लिए क्या है, अब कई दफ़ा शैतान आपसे कहता है यार तुम पढ़ते तो हो नहीं, अब पढ़ के क्या फ़ायदा, मतलब वो एक तरफ से ना अल्लाह की रहमत से मायूस करना शुरू कर देता है आपको। आप कोशिश तो करें, पूरी नहीं पढ़ सकते फ़र्ज पढ़ें, मतलब पता तो हो ना कि आपने कुछ ना कुछ स्टार्ट तो किया है ना। इट्स लाइक जैसे लोग लोग रोज़ ही कहते हैं कि यू नो मैंने जिम जाना है, मैंने वेट लूज़ करना है, लेकिन वो तब भी होता है कि जब आप शुरू करते हैं और उसको एक आदत बनाते हैं, फिर आप मुसलसल जिम जाते हैं और यू नो इट बिकम्स अ हैबिट, छोटे छोटे स्टेप्स लेते हैं, छोटे छोटे स्टेप्स। और ये भी तो मतलब कि ये तो रूह की जिम है ना, ये इस फॉर योर मेंटल हेल्थ इज़ वेल। इट्स देखें सिंपल सी बात है ना, जिस तरह आप देखते हैं डिफरेंट जो ड्रग एडिक्ट्स होते हैं, वो जब नशे में होते हैं ना उनको नहीं पता होता कि वो कहाँ पे हैं, उनको चाहे किसी गंदगी के ढेर पे भी फेंक दो ना उन्हें उससे फ़र्क ही नहीं पड़ता। यस ठीक है, इसी तरह जो रूह है ना, अब इंसान हर बंदा गुनाह करता है और हर बंदे को अपना पता है कितना वो करता है, वो अलग बात है कि हम दूसरों के गुनाह देखते हैं और अपने की तरफ देखते ही नहीं है कि हमारा क्या हिसाब है। तो वो जो गुनाह कर कर के ना रूह इतनी गंदी हो जाती है, जब उसको अच्छी चीज़ में लेके जाते हैं ना तो उसको पहले पहले होता है यार कि क्या हो रहा है, वो बंदा बड़ा थोड़ी सी एंग्जाइटी से फील होती है कि मैं डिफरेंट जगह पे आ गया हूँ। लेकिन आपने अब उसको फोर्स करना है ना अच्छा करने के लिए। अब जिस तरह जिसकी अगर कोई ड्रग एडिक्ट है उसको ड्रग छुड़ानी हो तो वो कितने पेनफुल प्रोसीजर होता है वो एक पूरा, वो उधर जो रिहैब में रखते हैं इनको, वो लंबा प्रोसेस भी होता है और बड़ा पेनफुल भी होता है। जाहिर है वो उनके एक किस्म का ड्रग जो है इनके खून के साथ शामिल हो चुका होता है ना, तो उसको उसको ड्रेन करना काफ़ी होता है। इसी तरह हमारा सिस्टम भी है, हमारी रूह जब इतनी रह रह के ना इसमें गुनाहों में रह रह के हम इसको गुनाह समझना ही छोड़ देते हैं। ठीक है। तो उसको दूसरी तरफ ले के जाने के लिए थोड़ी ज़रूरत तो पड़ती है ना। मैं आपकी बात समझता हूँ कि जब अगर कोई आए और आपको एडवाइस करे उसको नरमी से करना चाहिए, लेकिन मैं ये भी देखता हूँ कि जैसे आप अभी बात कर रहे थे कि उसकी रूह थोड़ी काली हो जाती है, वो थोड़ा हो जाता है रिसेप्टिव टू टेक एन एडवाइस, तो अगर वो नरमी से अगर ना माने तो ज़ाहिर है इस्लाम में जो फ़राइज़ हैं या कुछ करेक्शंस करनी होती हैं ज़रूरी, वो नर्म दिल से करें तो दूसरा भी थोड़ा ओपन हो जाता है उसको एक्सेप्ट करने के लिए। लेकिन अगर वो नहीं चल रहा तो फिर कुछ लेवल ऑफ हार्शनेस अप्लाई होनी चाहिए, क्योंकि एज अ रिमाइंडर होनी चाहिए। लेकिन बात फिर वहीं पे आती है ना, अगर आप फॉर एग्जांपल हम पेरेंट्स हैं, ठीक है, हम खुद नमाज नहीं पढ़ रहे और ऐसा आज उठाओ ना अपने सिर्फ पाकिस्तानी कल्चर को उठाओ या पाकिस्तानी माशरे को, जिधर जिधर भी पाकिस्तानी हैं, मेजोरिटी की मैं बात करूं, मैं नहीं कहता हर बंदा ही ऐसा है। अब बच्चा अपने बाप को देख के सीखेगा ना, बच्ची अपनी माँ को देख के सीखेगी। जब आप होता ऐसे है कि सुबह सुबह बच्चे को उठाते हो 4 बजे 5 बजे कि चलो भाई कारी साहब के पास जाना है तुमने, सुबह नमाज भी पढ़नी है, ठीक है, बच्चे को तो आप भेज रहे हो, वो भाई आप खुद क्यों नहीं जा रहे हो उसके साथ नमाज़ पढ़ने।
एग्जैक्टली ठीक है वो नहीं पढ़ता नमाज, बाप काम से वापस आया उसको माँ ने बता दिया कि बच्चा नमाज नहीं पढ़ रहा जी, बच्चे ने ये कर दिया वो, उसने उसको मारना शुरू कर दिया या गुस्सा करना शुरू कर दिया, उसके तो जहन में यही होगा ना कि यार ये खुद करता नहीं है ऐसा कोई काम, ना नमाज पढ़ रहा है ना कोई और ऐसा काम जो मुझे कहता है तुम करो, या खुद नहीं कर रहा। और एक और भी चीज़ है कि अगर ये जो मार है ना, और लाइक फॉर एग्जांपल फ़राइज पूरे करना मतलब कि नमाज वगैरह, जब व्हेन यू कनेक्ट द टू, बच्चे का जो ईमान होता है लाइक वो कनेक्शन विद इस्लाम थोड़ा डिस्टेंस हो जाता है। सिमिलरली कोई भी डिसिप्लिन हो, बच्चा कोई शरारत कर चाहे ऐसे, यू नो इफ़ इट डिपेंड्स ऑन हाउ यू उनको कैसे आप डिसिप्लिन कर रहे हैं, क्योंकि मारना और शोर डालना इज़ अ वेरी नेगेटिव थिंग एंड यू एसोसिएट। एक और चीज़ शो करती है कि आप अपनी जो आप जो बात कहना चाह रहे हैं ना वो आप समझा नहीं सक रहे, exactly. फिर आप एंग्जाइटी में आ रहे हैं कि मेरी बात ये नहीं समझ रहा, फिर उसके साथ गुस्सा या मार या ये चीज़ करना शुरू कर देते हैं। आपको जो बात आप समझाना चाह रहे हैं वो आपको खुद नहीं पता, ऐसा ही है। इसलिए तो काफ़ी लोग जो हैं माँ बाप खास तौर वो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी ऐसे दूर करके और अपने बच्चों को कारी साहब के हवाले कर देते हैं कि जाओ तुम 6 से 7 तक शाम में मस्जिद में पढ़ाओ और बस, और अगर बच्चा सही नहीं पढ़ रहा तो फिर कारी साहब पर सारा ब्लेम है जी। घर में आपने ऐसा माहौल शुरू ही नहीं किया तो आपको क्या एक्सपेक्टेंसी होगी कि ज़ाहिर है कारी साहब के पास तो 1 घंटा है, ठीक है, उसकी बाकी जो 23 घंटे हैं दिन के जिनमें से 8 शायद सोता हो और 15 घंटे जो बचते हैं वो आपके साथ है, स्कूल में अगर वो 10 घंटे गुजार आया तो बाकी जो 5 घंटे हैं वो आप उसको क्या सिखा रहे हैं, आप उसके सामने कैसे पेश हो रहे हैं। इसलिए वो जैसे हमने बात की थी परसेप्शन वाले पॉडकास्ट में कि आपकी परसेप्शन जो है वो बच्चे के सामने भी बहुत ही इम्पोर्टेंट होती है कि आप अगर आप वैसे नहीं हैं तो आप वैसी परसेप्शन बना ले। मैं ये नहीं कह रहा कि आपकी नीयत साफ़ ना हो कि आप दिखावे के लिए बच्चे को कह रहे हैं कि ये मुझे देखो मैं नमाज अभी असर की पढ़ रहा हूँ या मगरिब की पढ़ रहा हूँ, लेकिन आपने ये एक किस्म का वो उनके लिए एक एग्ज़ाम्पल क्रिएट करना होगा। समटाइम्स ऐसा होता है ना कि अब बच्चों से थोड़ा हट के बात करते हैं क्योंकि हम भी बच्चे रहे हैं, हम भी बड़ों को देखते रहे हैं, लेकिन शुक्र अल्लाह का कि हमारी फैमिलीज़ में माहौल इस तरह का था कि हमें दीन के बारे में बताया गया है, समझाया गया है। तो जब आप बात करते हैं ना इस चीज़ की, ये जिस तरह अभी कर रहा था आकिब, कि आप कम से कम परसेप्शन वैसा बना लें, ठीक है, तो अब परसेप्शन में बात क्या आती है कि जब अब फॉर एग्ज़ाम्पल मैं और हम सारे इकट्ठे जब बैठते हैं हम कोई बात करते हैं ना, हम अब इस एज में हैं कि हम वो चीज़ें समझते हैं, ठीक है, कोई अच्छा मशवरा देता है हम उसको एक्सेप्ट करते हैं। कई दफ़ा ऐसा भी होता है कि जब आप किसी को मशवरा दे ना तो कहता है तो जो आप देना है मंडा आगे बांध के तू छोड़ ना, ये भी होता है। अब उसमें भी एक और चीज़ है, देखें इस्लाम जो फैला था ना वो कोई किसी जंग से नहीं फैला था, किसी तलवार से नहीं फैला था, अखलाक से फैला था, ठीक है। मैं उन हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा कराम की तो बात ही नहीं करता कि वो तो मतलब बहुत ऊपर का लेवल है। उनके जो गुलाम थे ना, जो जिन्हें हम औलिया कराम कहते हैं, वो एक एक टाइम पे लाखों लाखों बंदों को कलमा पढ़वाते थे। किस वजह से? सिर्फ इखलाक की वजह से। ठीक है, तो इखलाक वो चीज़ है ना, जिस तरह ये कह रहा था कि आपने ज़बरदस्ती करनी है, एक लेवल पर करनी पड़ती है, मतलब जब सारे वो जो आप जो करना चाह रहे हैं वो पूरा नहीं हो रहा तो आपने करनी है एक हद तक, लेकिन उससे पहले एक भी एक प्रोसेस होता है ना, उस प्रोसेस को हम छोड़ देते हैं, डायरेक्ट ऊपर उस पे जाते हैं जहाँ पे सख्ती शुरू हो जाती है। एंड मेरे ख्याल में पाकिस्तानी पेरेंट्स वो इस्लाम को थोड़ा यूज़ करते हैं एज ए क्रच, क्योंकि वो नहीं चाहते कि उनके जो बच्चे हैं वो बाहर जाकर ऐसा वैसा कोई काम करें, तो वो कहते हैं हाँ ये इसे कारी साहब के पास भेज देते हैं या ऐसा कोई यू नो हिफ्स करा लेते हैं तो ठीक हो जाएंगे खुद ब खुद, एंड दे कांट ऑफ यूज़ इस्लाम, दे कांट ऑफ यूज़ इट, क्योंकि उन्हें पता है कि अराउंड वो जो डिसिप्लिन होती है यू नो
शायद उनका बच्चा ठीक हो जाए, लेकिन वो ये नहीं सिखाते कि एक तो है ना लाइक इस्लामिक एजुकेशन एंड द अदर थिंग इज़ लाइक खुदा का लाइक खुदा की शान, खुदा की नेचर ऑफ गॉड डराया ज़्यादा जाता है. Exactly. ये नहीं बताया जाता कि अल्लाह माफ़ भी कितना करता है. Yeah. ठीक है वो है ना कि जब exactly. तक आपकी वो सांस यहाँ पे अटक नहीं जाती, जब तक आप आखिरी मतलब उस हालत में नहीं चले जाते नज़ा की हालत जैसे कहते हैं, तब तक अल्लाह आपकी अल्लाह चाहे तो सब कुछ कर सकता है. बजाय हम उसको उस हिसाब में ले के चलें कि उनको बताएं कि अल्लाह कितना गफूर रहीम है, अगर अभी तक जितने गुनाह हो चुके हैं ठीक है कौन नहीं करता, सबको अपना पता है, लेकिन उससे रिपेंट करनी भी तो एक चीज़ है ना. आप कम अज़ कम अब देखो सिंपल सी बात है, जब आप आपकी गाड़ी है ना आप उसको ऊपर की तरफ ले के जाओगे उसका गियर भी कम होगा और इंजन पे जोर भी ज़्यादा पड़ेगा, पड़ता है ना. तो आपने ये जो बुराई की दलदल है या गढ़ है उधर से आपने नेकियों की तरफ जब टेक ऑफ करना है आपका जोर लगेगा ना. यही एक बात मैंने लेक्चर में सुनी थी मस्जिद में कि आई डोंट वांट टू मिसक्वोट एनीथिंग रॉन्ग बट गालिबन कुरान पाक में एक सूरत है जिसमें फियर का की रिवायत हुई है, उसके अलावा बाकी जितनी सूरतें हैं उनमें मगफरत का और रहमत का मेंशन हुआ है. तो इससे हमने सीखना चाहिए अगर ये बात करेक्ट है, मैंने अपनी रिसर्च नहीं की एंड आई डोंट वांट टू मिस को अगेन, लेकिन अगर ये बात करेक्ट है देन वी कैन टेक एन एग्जांपल फ्रॉम इट कि अल्लाह ताला की रहमत इतनी है कि आप जब जब माफ़ी मांगें तो अल्लाह ताला उस बंदे को माफ़ कर सकता है. करता है वो. हज़रत राबिया बसरी का एक कॉल है ना कि उनसे किसी ने पूछा कि जब आप अल्लाह से माफ़ी मांगें तो आपको कैसे पता चलेगा कि अल्लाह ने माफ़ कर दिया, तो उन्होंने कहा था कि ये जो माफ़ी होती है ना ये भी अल्लाह की एक रहमत होती है, उसकी तौफीक होती है, जिसको तौफीक ना हो वो माफ़ी मांग ही नहीं सकता और जिसको तौफीक मिल जाए तो उसको तो फिर यकीन कर लेना चाहिए ना कि अल्लाह माफ़ कर देगा. और दूसरी चीज़ जो है मैं बहुत देखता हूँ लेक्चर्स में और जब हम भी बड़े होते थे मस्जिद वगैरह में जाते थे तो अल्लाह ताला की रहमत और मोहब्बत एक किस्म की उस पर कम बयान होते थे और ज़्यादा फियर मॉन्गरिंग होती थी. इंग्लिश में इसको फियर मॉन्गरिंग कहते हैं. तो एक किस्म का बच्चे को डरा के और आपने इस्लाम में ये करना है, अगर नहीं किया तो आप हैं ही जहन्नमी ये है. लेकिन उन्होंने बाकी चीज़ें नहीं बताई कि अल्लाह ताला कितना गफूर रहीम भी है. और ये एक ऐसा रिलेशनशिप है जो हम यू नो हमारा कनेक्शन जो होता है ना अल्लाह ताला के साथ, इट्स क्योंकि अगर किसी बंदे को ये जो गोरे ज़्यादातर एथियस वगैरह कहते हैं कि अगर एक बीइंग ने अगर एक खुदा ने आपको बनाया है और वो आपको कह रहा है कि पांच वक्त उनका मतलब कि यू नो प्रेज हिम और वर्शिप करें, तो ये कैसा खुदा है, लाइक व्हाई डजंट ही जस्ट you know let you be you know like this kind of thing but lekin and jo log kai log unko ye associate karte hain ki khuda ne hame banaya hai aur we have to pray 5 times a day and humne ek tareeka hai us tareeke ke andar humne rehna hai, there's a lot of restrictions and stuff, lekin there's a lot of in cheezon mein wisdom, you know, I don't know how to say in Urdu, like there's a lot of wisdom that when agar jab aap shuru karte hain na namaz padhna aur just generally ek achhi zindagi guzarna nek kaam karna, to ye aapki jo zehni halat hai ye aapki jo spiritual aur just generally duniya ka jo outlook hai aap realize karte hain ki ye this is the right way, there's no other way, this is ye mere liye mere family ke liye my friends and non muslim friends as well, ye ek bahut hi matlab ke it's the right way to lead your life happy a happy and content life and people ye log is cheez ko samajhte nahi hain. aap agar real life example bhi dekh lena to hum log kis cheez ki taraf zyada badhte hain, jis cheez ke sath hame mohabbat ho hame love ho hum uske sath zyada attracted hote hain aur jis cheez ke sath फियर अटैच हुआ हो हम उससे भागते हैं हम उससे दूर होते हैं. और ये अगर आप इस्लाम में देखें
तो अगर बचपन में ही आपको सिखाया जाता है कि डर के रहना है एक किस्म का, जब दीन की बात हो, डर की बात हो, तो आप दीन के साथ, आप दीन के नज़दीक होंगे या आप दीन से दूर होंगे, आप दीन से भागेंगे या उसके पास आएंगे? अब बात ये है ना कि दोनों एस्पेक्ट, फियर का भी और लव का भी, दीन में लाजमी है। उसकी मैं डिफरेंस बताता हूँ। अब होता ये है ना, जो डर हमें शुरू से सिखाया जाता है ना कि ऐसा नहीं करोगे तो जानों में डाल दी जाओगे, ये करोगे तो वो हो जाएगा, ठीक है, जिन कामों की बात होती है वो यूजली हकूकुल्ला होते हैं। मतलब नमाज नहीं पढ़ोगे तो ये होगा, रोज़ा नहीं रखोगे तो ये होगा, ये नहीं करोगे तो ये होगा, ठीक है। लेकिन हकूकुल्ला को हमें उसमें लव इन्वॉल्व करना चाहिए। कभी एक दफ़ा नमाज में खड़े हो, ये ट्राई करने से होता है, ऐसे नहीं कि बंदा कोई कहे कि यार मैं पढ़ता ही ऐसे हूँ। ये अगर ज़िंदगी में एक दफ़ा भी आपको ऐसी नमाज नसीब हो जाए ना जिसमें आप खड़े हो ना अल्लाह के सामने, तो आपको शुरू से आखिर तक, मतलब जब तक आपने होश संभाला है, जो कुछ आपको याद है ना, उस नमाज में खड़े हों और साथ रियलाइज़ करें कि अल्लाह की कितनी ब्लेसिंग्स आप पे हुई हैं। अगर आप नहीं पढ़ते हैं तो आपको बताया जाता है कि आपके साथ नहीं पढ़ते हो तो ये होगा, अगर बताना चाहिए कि अगर पढ़ते हैं तो क्या होगा, जैसे वो होता है ना फजर, जोर, असर, मगरिब और इशा के, अगर पढ़ने से सर्टन ब्लेसिंग्स इन योर लाइफ की हिफाजत होती है, जैसे वो हेल्थ में हो या वेल्थ में हो एट्सेट्रा, ये चीज़ें नहीं बताई जाती, वो उनका ऑपोजिट बताया जाता है, अल्टीमेटम एक किस्म का दिया जाता है। तो इसमें यह है ना कि आप जब ब्लेसिंग्स, अब ब्लेसिंग्स का जब आप शुरू करेंगे ना सोचना, अभी आप, मैं आपको अगर टाइम दूँ ना, इधर 10 मिनट दूँ, आप लिखना शुरू करें, यकीन माने आपके पास, मतलब आपके पेजेस ख़त्म हो सकते हैं, आपकी पेन, ये शायद इसकी बैटरी ख़त्म हो जाए अगर आप थॉरली लिखना शुरू करें ना। काउंटलेस ब्लेसिंग्स जब से आप पैदा हुए हैं या जब से आपने होश संभाला है, जब से आपको याद है, ठीक है, आज तक जितनी ब्लेसिंग्स अल्लाह की तरफ से हुई हैं, क्या हमने इतना इनफ शुक्र अदा किया है अल्लाह का? और ये जो मेंटालिटी है ना कि कई कई लोग ऐसे होते हैं कि वो कहते हैं कि ये मेरी बॉडी है और ये मैंने बहुत हार्ड वर्क किया है और मैंने ये अचीव किया है और ये सब मेरे, मेरे होने से मैंने सब कुछ किया है। एंड लेटर ऑन जब वो बड़े, थोड़े जो ओल्ड होते हैं और उनकी जो हेल्थ वगैरह थोड़ी डिमिनिश होती है, उनको बीमारियाँ और ओल्ड एज वगैरह लगती हैं, तो वो काफ़ी रिजेंटफुल होते हैं कि ये क्यों मुझे ये ऐसा है, लेकिन आप अगर ऐसा ज़िंदगी गुजारें कि आप हर चीज़ को, आप ये एक्स्ट्रा चीज़ें, वो डी खोले माल वगैरह, दीज आर ऑल एक्स्ट्राज, या जस्ट लाइक योर हैंड्स एंड यू आर एबल टू वर्क, यू आर एबल टू हैप्पीनेस एंड ऑल दीज थिंग्स। इफ़ अगर आप ऐसी ज़िंदगी गुजारें कि आप हर चीज़ को एक पॉजिटिव लाइट में, के ये एक ब्लेसिंग है, तो आप एज यू ग्रो ओल्डर यू विल ऑलवेज लिव दैट कंटेंट, आप कंटेंट होंगे, आप हैप्पी होंगे, डू यू नो आई मीन, अच्छा, इट्स लाइक अ पॉजिटिव आउटलुक। हमारी इतनी उम्र तो नहीं है ना, मतलब वी आर स्टिल यंग, वी आर स्टिल लर्निंग। बड़े कहते हैं कि अभी आपने कुछ नहीं सीखा लाइफ में, और वो सही कहते हैं, क्योंकि जैसे जैसे आप बढ़ते हो तो आपको पता चलता है कि आपने हर हर स्टेप जो लाइफ का लेते हो, हर हर जो दिन होता है ना, उसमें आपको अगर उसको सीरियसली लो ना लाइफ को, तो आपको पता चलता है हर दिन कुछ ना कुछ सिखा के आपको जा रहा है लाजमी। मैंने आज तक ये सीखा है कि जो चीज़ हम, कई दफ़ा ऐसा होता है ना कि हम रियली वॉन्ट समथिंग, रियली वॉन्ट इट, लेकिन वो पूरी नहीं होती। हम अल्लाह से दुआएं भी करते हैं, सब कुछ करते हैं, वो पूरी नहीं होती। उस टाइम तो बड़ा बुरा लगता है, यार मेरी दुआएं कबूल नहीं हो रही, ऐसा हो रहा है, ऐसा हो रहा है। लेकिन एक टाइम ऐसा आता है जब अल्लाह आपको दिखाता है कि तुम्हें वो नहीं दिया था ना, तो उसकी रीज़न ये थी, वो आपके हक में वापस आती है। इसी तरह अब आपका, जिस तरह तुम्हारी बेटी है, तुम एक चूल्हा जलाओ अगर, तो वो कहे नहीं जी मैंने आग के साथ खेलना है, तुम खेलने दोगे उसे? वो नहीं, जितना मर्जी है रोए ना, या जो मर्जी है कर लेना, एग्जैक्टली एग्जैक्टली नहीं करने दोगे ना, तो वो उसकी बेहतरी के लिए होगा, एग्जैक्टली या ठीक है। इसी तरह हमारे साथ मामला होता है कि हम जो है ना, एक तो बड़ी जल्दी उसे क्या कहते हैं ना, उम्मीद हो जाते हैं अल्लाह से,
हमें ये नहीं पता होता कि जो हम मांग रहे हैं वो हमारे लिए बेहतर नहीं है। इट्स लाइक लुक, मैं तुम्हें देख रहा हूँ ना अभी, तुमने एक ख़ास किस्म के कपड़े पहने हैं, तो मैं कहूँगा यार शायद ये अच्छे लग रहे हैं, ये अच्छे नहीं लग रहे। ये हमारा फर्स्ट पर्सन व्यू है। अल्लाह जो व्यू देख रहा है ना, जिस तरह गूगल मैप्स नहीं होता ऊपर से, अब गूगल मैप्स को भी कितना पता है कि अब यहाँ से आप जा रहे हो ना, तो उसे इतना पता है कि इस जगह ट्रैफिक जैम है, वो रेड लाइट सॉरी वो रेड पाथ देने लग जाता है। वो सिर्फ गूगल मैप्स है। वो जो अल्लाह है, जिसको सब पता है कि इसकी शुरू से लाइफ जहाँ से शुरू हो रही है और एंड यहाँ पे हो रही है, उसके दरमियान उसके क्या क्या आ रहा है, कौन कौन से उसमें इंट्रूजन्स आ रहे हैं, कहाँ कहाँ से मैंने इसे बचा के गुजारना है। लोग मायूस भी हो जाते हैं अगर उन्हें जो मांगते हैं, जो मांगते हैं उन्हें अगर नहीं मिलता तो वो मांगना छोड़ ही देते हैं। और अल्लाह ताला, ये एक किस्म का टेस्ट भी है कि अगर आपको वो चीज़ कितनी चाहिए, अगर आपके लिए अच्छी है, अगर हलाल है जो आपकी मांग है, तो आप परसिस्टेंस उसके साथ करें ना, आप मांगते रहे और या वो चीज़ शायद मिल भी जाए और उससे बेहतर भी मिल सकती है। वही बात यह है कि आपने सिर्फ हमेशा ये नहीं देखना कि आपकी जायज़ मांग हलाल हो सकती है, जायज़ हो सकती है आपकी दुआ, लेकिन आपने अगर अल्लाह पे सब छोड़ो ना, ये मेरा पर्सनल कह लो तजर्बा है, सब कुछ अल्लाह पे छोड़ो कि मैं ये, मेरा दिल ये चाहता है कि अल्लाह से दुआ मांगो कि मैं ये चाहता हूँ कि ऐसा हो, बाकी अगर मेरे लिए बेहतर है तो ठीक है, नहीं तो तेरे वाले। बाकी एक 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 फाइटर है उसका नाम है खबीब, UFC में फाइट करता है और वो ही इज़ नंबर वन, मतलब के बेस्ट इन द वर्ल्ड। या तो वो अपनी इंस्टाग्राम में यही, एंड ही इज़ नेवर बीन डिफीटेड, तो वो अपनी इंस्टाग्राम में यही पोस्ट करता है फाइट से पहले कि या अल्लाह अगर इस विक्ट्री में मैं अच्छा इंसान बनूं, ओ इज इट इफ़ इट्स गुड फॉर मी, तो मुझे ये दें, अगर इसमें मेरा ईगो या समथिंग यू नो इफ इट्स नॉट गुड फॉर मी बेसिकली, तो टेक दिस विक्ट्री अवे फ्रॉम मी, एंड ही ऑलवेज सेज दिस। एंड ये एक फाइटर है जिसका यू नो ही इज़ वर्ल्ड फेमस एंड एवरीथिंग, सो इट्स जस्ट समथिंग यू नो, आप जब चीज़ मांगते हैं, आपको शायद अ फ्यू स्टेप्स अहेड पता हूँ, हम लिमिटेड हैं, हम इंसान हैं, हम वी नॉट ऑल नोइंग यू नो, ये एक हमारी एट्रीब्यूट है। अगर हम ऑल, इफ वी वर ऑल नोइंग वी'ड बी परफेक्ट, तो हमारा जो लिमिटेड चीज़ है, आपको यही यू नो यही होना चाहिए कि आप यही मांगे कि अगर इफ़ इज़ गुड फॉर यू एंड देन मे अल्लाह ग्रांट इट, यू नो आई थिंक अ लॉट ऑफ पीपल वो ये देखो ये जो चीज़ें हैं ना कि अभी हम जो कहते हैं कि सब कुछ अल्लाह पे छोड़ना, ये इतना आसान नहीं है। इंसान है ना, मतलब इट टेक्स प्रैक्टिस एंड टाइम। आपने सब कुछ अल्लाह पे छोड़ना है ना, तो उसके लिए बड़ी बड़ी मेहनत करनी पड़ती है उसके लिए। ये नहीं होता कि ओवरनाइट आप कहें कि यार चलो आज से मैं नमाजें शुरू कर दूंगा, मेरा बिलीफ भी ऐसा हो जाएगा। ठीक है, बिलीफ का टेस्ट मैं आपको बताता हूँ, जब सब कुछ अल्लाह पे छोड़ा हो ना, तो फिर भी जब फैसला उस दुआ का या उस ख्वाहिश का उसके अगेंस्ट जा रहा हो जो आप चाहते हैं, और या फिर कोई ऐसी परेशानी आ जाए, इवन आप कह भी रहे हैं आई नो कि इस काम के लिए बड़ा फर्म बिलीफ चाहिए अल्लाह पे, कि आप जब कहें कि ठीक है मैंने तेरे लिए तेरे पे छोड़ा है तो तू ही आगे संभालेगा, ठीक है, इसके लिए बड़ा फर्म बिलीफ चाहिए, लेकिन बंदे को होता है फिर भी बंदा परेशान रहता है यार पता नहीं क्या होगा, किसी मुश्किल में जब फंस जाता है तो। लेकिन उसको ना ये साथ साथ हमें उसके लिए इम्प्रूवमेंट्स करनी पड़ती हैं किसी भी रिलेशन के लिए। अल्लाह के साथ आपने अब जब इस तरह का रिलेशन बनाना है ना, कि और एक बात है, जब ऐसे लेवल पे आप आ जाओगे ना कि जब आपने कहा कि ठीक है जिस तरह अल्लाह तेरी मर्ज़ी है उस तरह मैं भी खुश हूँ, मैं भी उसमें राज़ी हूँ, तो यकीन मानो एक तो उसमें अपनी ज़िंदगी से मुतमईन भी हो जाओगे। वो जो एक होता है ना कि बंदा कंटेंटनेस, उसमें उसको यही लगता है कि यार बस जो है ठीक है, जो कुछ मिल रहा है वो ठीक है, अल्लाह दे रहा है ना उसके, मतलब ही इज़ द ड्राइवर ऑफ़ योर लाइफ बेसिकली। सो उस पे जब आप सब कुछ छोड़ देते हो ना, तो सब कुछ आपके साथ अच्छा होना शुरू हो जाता है। डेफिनेटली इसकी एग्जांपल मैं अगर वर्क और करियर के तरफ दूँ, तो
अगर आप किसी नए जॉब के लिए जा रहे हैं और उसकी सही 15 grand उसकी रेज हो रही है, ठीक है, पाउंड्स में, तो आपको क्या, आप मांग रहे हैं यार अल्लाह ताला ये मुझे दे दो क्योंकि 15,000 में मैं ये कर सकता हूँ वो कर सकता हूँ। लेकिन अगर आप साइड में कुछ बिजनेस करंट जॉब में अगर आप कर रहे हैं और आपको टाइम मिल रहा है अपनी साइड बिजनेस और अपनी साइड ड्रीम को आप बढ़ा रहे हैं, तो आपको क्या पता कि वो अगले जॉब में जाएंगे तो आपके पास इतनी टाइम की फुर्सत ही ना हो कि आप अपने जो आपके डियर ज़्यादा प्रोजेक्ट्स हैं वो आप कर ना सकें। लेकिन आप दुआ मांग रहे हैं यार मेरे लिए ये हो जाए, और अगर आपको नहीं मिलती तो आपने फिर भी कंटेंट होना है कि अल्लाह ताला ने ये मुझे नहीं दी कि शायद इसलिए कि मैं अपने जो दूसरे मेरे काम हैं वो मैं कर सकूं अपने करंट जॉब में रह के। हर काम में एक रीज़न होती है ना अलग ही। क्या हर काम में बेहतरी है ही है, वो आपको उस टाइम समझ ना आए, कुछ अरसे बाद समझ आती है। लेकिन आपने अभी जो भी हमें देख रहा है ना, हम यहाँ पे कोई ना किसी मदरसे से पढ़े हुए हैं, ना कोई आलिम है, ना मुफ्ती हैं, हम यहाँ पे बैठे हैं एक आम बंदे की तरह। तो हाँ, हमसे भी बड़े गुनाह हुए हैं, ठीक है, लेकिन अब उन गुनाहों को सोचते सोचते कि यार बड़े गुनाह हो गए हैं, और गुनाह करते जाएं और अल्लाह की तरफ वापस ना आए, जितना सफ़र दूर होता जाएगा ना, जितना आप ट्रैवल फार करते जाएंगे अल्लाह से, उतना सफ़र वापसी का फिर मुश्किल होता है। तो इट्स नेवर टू लेट। आज आज के दिन शुरू कर दें, आप इरादा तो करें ना कुछ करने का इरादा करें। और ये मत देखें कि आपने 4 फ़र्ज़ पढ़ने हैं या फुल नमाज पढ़नी है, उस ट्रैक पे चढ़ें तो सही ना। पहले डेफिनेटली। गियर में बेशक गाड़ी चढ़ाएं, लेकिन और ये चलाएं सही, किसी तरह और वापस ये आने की कोशिश करें उसमें। एग्जैक्टली। और ये आप सोचें कि हम जब से फॉर एग्जांपल यू हैव आप किसी फेमस बिलियन है, लेट्स जस्ट से स्टीव, नो ही इज डेड, बिल गेट्स, या लेट्स जस्ट से आपको बिल गेट्स का पता है, वो आपकी फील्ड में, यू नो ही इज माइक, ही इज ब्ला ब्ला ब्ला। और जब आप उनसे मिलते हैं और यू नो यू आर लाइक ओ माय गॉश इज बिल गेट्स काइंड ऑफ थिंग, इमेजिन आप जब नमाज पढ़ते हैं तो यू हैव अ डायरेक्ट कनेक्शन विद अल्लाह सुबहाना ताला, एंड दैट इज़ द पर्सन दैट हैज़ क्रिएटेड लाइक ये एवरी थिंग अराउंड यू। आप ये सोचें कि ये जो सब एनी थिंग एंड एवरी थिंग यू नो इस, ये एक खुदा है जिसने क्रिएट किया, और आपका डायरेक्ट कनेक्शन है उनके साथ, यू नो यू गो वन टू वन, वन टू वन कनेक्ट। आई मीन दैट्स इमेजिन लाइक इफ यू वर टू इमेजिन देयर वाज लाइक यू नो हाउ जैसे मूवीज में दिखाते हैं ऊपर से लाइट आ रही है, यू नो लाइक इट्स सिमिलर थिंग इज़न्ट इट, यू पुटिंग योर हेड डाउन खुदा के सामने और आपका वन टू वन कनेक्शन है और आप कॉन्वर्सेशन कर रहे हैं। कई बंदे यू नो लाइक फॉर एग्जाम्पल वो एक जो स्टोरी है वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के एक शख्स था, उसने वो कह रहा था कि अगर खुदा मेरे सामने होता तो मैंने कपड़े पहनाता एंड दिस एंड दैट, एंड उसे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, आई एम नॉट श्योर अबाउट हर द स्टोरी, एंड आई वुड और उन्होंने उसको मारा था कि ये ऐसी बात नहीं किया करो, तो खुदा ने बेसिकली अल्लाह सुब्हान व तआला ने कहा कि नहीं जाकर माफ़ी मांगो, यू नो ही डजंट नो, बट इट्स जस्ट दैट आपका आपके दिल में वो हो कनेक्शन अपने खुदा के साथ, तो यू नो ऑल दीज ये जो सारी एक्स्ट्रा चीज़ें हैं आजकल के मुआशरे में, हम किसी को प्लीज़ कर रहे हैं, किसी से डर रहे हैं कि शायद ये हम करें तो हम आगे ना लग सकें वगैरह। अगर आप उन सब चीज़ों को छोड़ दें और आपका कनेक्शन हो डायरेक्टली, यू नो हैव अ गुड कनेक्शन इन योर हार्ट एंड विद यू नो, और आप किसी चीज आप उन यू नो लाइक यू आर सेइंग खुदा के ऊपर सब कुछ, मतलब कि आप मेरे लिए बेहतर चाहते हैं, देन यू विल गेट फार। इट्स माई लाइक इमेजिन आपको किसी चीज़ का डर नहीं है, सिर्फ खुदा का डर है, और आप रिस्क ले रहे हैं और आप यू नो यू आर डूइंग ऑल दीज डिफरेंट थिंग्स बिकॉज यू डोंट हैव, आपके अंदर वो फियर नहीं है कि मैं किसी चीज़ में फेल होऊंगा, अगर हो भी जाओ तो क्या, यू नो लिविंग दैट काइंड ऑफ माइंड सेट मेरे ख्याल में इस रेसिपी टू सक्सेस आई थिंक। नो डेफिनेटली, जब आप कहते हैं ना कि सब कुछ अल्लाह संभाल लेगा तो वो संभालता है। आप अल्लाह ने आपको क्रिएट किया है, आपसे 70 माओं से ज़्यादा प्यार करता है, यू नो इमेजिन द लव ऑफ मदर फॉर टाइम बीइंग एंड 70 टाइम्स मोर। ज़ाहिर है आपको किसी भी मुसीबत में अकेला तो नहीं छोड़ेगा ना अल्लाह, आपने बस
उस तरफ आना तो है ना। अब देखो गुनाहगार है ना, हम देखते हैं यार, मतलब हम उनको कैसे जज कर सकते हैं गुनाहगार है, मतलब जो हम देखते हैं कि उनमें इस तरह की बुराइयां हैं जो करते हैं, लेकिन उसमें होता क्या है कि अल्लाह उनको भी दे रहा है ना, दे रहा है उन्हें हर तरह की उनको सहूलतें भी मुयस्सर हैं, सब कुछ है। हो सकता है कि वो किसी टाइम पे रिपेंट कर जाएं अल्लाह की तरफ। तो जब आप पहले ही से अल्लाह के साथ अपना रिलेशन सीधा करना शुरू कर दोगे, तो ऐसा कैसे हो सकता है कि अल्लाह आपको कभी मुश्किल में छोड़े? आई थिंक ये जो बात है, हमने इसको गहराई में भी इसकी बात करना चाहिए, क्योंकि ये टाई इन करता है होप के साथ। और जब हम ऑब्वियसली आई एम फाइन विद अनाउंस नहीं है, जो हम मे में जो मेंटल हेल्थ अवेयरनेस का वीक है, और उसमें जो डिप्रेशन एंग्जाइटी इन चीज़ों की हम बातें करेंगे, उसमें डायरेक्टली लिंक होता है होप का। और ये इंशाल्लाह हम इसमें गहराई में बात करेंगे, क्योंकि ये काफ़ी इतना इस टॉपिक में इतनी विजडम है ना, कि लोगों को सही समझ आ सकती है कि हाउ डज होप लिंक इन टू डिप्रेशन, होप इन अल्लाह एंड हिज मर्सी एंड हिज गिविंग। वो मेरे ख्याल में जस्ट जनरली लाइक होप एज इन विद ट्रायल्स, एनी वन कैन रिलेट टू इट, यू नो, मुस्लिम्स नॉन मुस्लिम्स, क्योंकि यू नो हमारे हमारा तो ये यकीन है कि जो नॉन मुस्लिम्स हैं उनके अंदर जो फितरा उसे कहते हैं ना, वो गोइंग टूवर्ड्स गॉड, दे ऑलवेज ट्राइंग टू गो टूवर्ड्स गॉड, उनके अंदर भी है ये चीज़ें बिल्कुल कि है, बिल्कुल है। यू नो दे हैव अ सर्चिंग फॉर, वो भी एक रब को उनका जो क्रिएटर है, वेदर दे फॉर्म देयर ओन, उनके अंदर जहन के अंदर कोई उनकी अपनी कोई फिलोसफीज वगैरह हो, लेकिन वो यू नो दे गोइंग द सेम इसका पाथ, यू नो। इसका खुदा का जो तस्वुर है वो तो हर मज़हब में है। एग्जैक्टली। अच्छा अब चलते हैं कि अब हमने अगर फॉर एग्जांपल रिलेशन बिल्ड कर लिए, अब शैतान का एक और जो बड़ा स्ट्रॉन्ग होता है ना हमला, वो होता है आपका ईगो, आप नफ्स, हाँ नहीं, वो आपको कहता है कि अब आप शो ऑफ करना शुरू कर या दो। आप नमाज़ें पढ़ रहे हो ना, तो आप कोशिश करते हो यार कि ना पहली साफ में जगह मिले, लोग मुझे देखेंगे मैं नमाज़ पढ़ने जा रहा हूँ। अब शैतान ने एक तरफ से तो रोक लिया ना आपको कि मतलब एक तरफ से वो नाकाम हो गया कि आपको इस जरा रोक नहीं रहा कि आप नमाज ना पढ़ें, ठीक है, आप ट्राई करते हैं, हार्डर ट्राई करते हैं, आप पढ़ना शुरू कर देते हैं, फिर कहता है ठीक है उस तरह ना सही, तो मैं उसको दूसरी तरफ से लेता हूँ आगे। वो कहता है कि आप जितने अमाल कर रहे हो ना उनको शो ऑफ करना शुरू कर दो, लोगों को बताना शुरू कर दो, ठीक है, कि मैं इतनी नमाज़ें पढ़ता हूँ तुम क्या करते हो, ठीक है। फिर अगर किसी ऐसे ही किसी बंदे के साथ आप कोई कोई दीन का मसला पूछ रहे हैं या कोई हल्की फुल्की जिस तरह बहस हो जाती है, तो वो कहता है तुम्हें क्या पता है दीन का। ऐसा काफ़ी हम सुनते हैं अपने आसपास, अगर जायज़ा लें ना तो ऐसा बड़ा होता है। ये शैतान के कोर हमला है, जिससे ये वाला जो हमला है ना ये पिछले वाले से सख्त होता है, कि वो पहले तो आपको सिर्फ इबादत से वो कर रहा था ना, रोक रहा था, अब इधर क्या कर रहा है वो आप देख लें, मतलब आप क्या बातें सिर्फ दूसरों के लिए कर रहे हैं। मैंने कई ऐसे देखे हैं एग्जांपल्स इंस्टाग्राम पे, कि जो पहले से पहले उनका जो इंस्टाग्राम वो इन्फ्लुएंसर होते हैं वो काफ़ी मजहबी होते हैं, और उनका यही उनका चैनल मज़हब के अराउंड होता है। तो जब वो काफ़ी फेमस हो जाते हैं और मैगजीन्स एंड ऑल दीज डिफरेंट थिंग्स उनके यू नो दे बीइंग पब्लिश्ड एंड ऑल दीज डिफरेंट थिंग्स, तो यू नो हिजाब भी उतर जाता है और दाढ़ी भी छोटी हो जाती है, यू नो आई मीन। मुझे लगता है कि ये काफ़ी ख़ास तौर पे जो लोग हैं चैरिटी के फील्ड में, आई थिंक दे गो थ्रू अ लॉट ऑफ टेस्ट लाइक दैट। क्योंकि मैं समझता हूँ कि आपका ठीक है, आपका ये प्लेटफॉर्म है, ठीक है, आप इन्फ्लुएंसर हैं, आप थाउजेंड्स ऑफ लोगों को इन्फ्लुएंस कर सकते हैं अच्छाई की तरफ। तो उन आई कैन इमेजिन द कॉन्स्टेंट बैटल दे गए थ्रू, कि अगर ये मैं पोस्ट करता हूँ तो लोग मुझे कहें कि यार ये शो ऑफ कर रहा है कि इसने 50,000 पाउंड इस चैरिटी के लिए रेज किया, ये इस मुल्क में जाता है और इनकी मदद करता है। तो एक वो है एग्जांपल, और दूसरा जो है वो पॉजिटिव इम्पैक्ट, अच्छाई की
चीज़ें बयान कर रहा है सोशल मीडिया में, कि सोशल मीडिया आजकल अगर आप देखें उसमें इतनी नेगेटिविटी है, इतनी बुराई है, कि थोड़ी सी जो पॉजिटिव लाइट आ जाए ना, लोग उस पर अटैक करने लग पड़ते हैं कि यार ये शो ऑफ कर रहा है। वो नहीं समझते कि जिस तरफ से आप नेगेटिव और ये मीम कल्चर जो चल रहा है, आप इसको चला रहे हैं, क्लाउड चेसिंग कर रहे हैं। अगर कोई अच्छाई की बात आ गए तो आप उसको, उससे सीखें, उसको टेक इन करें। अब उसमें पता है, ये जो मैं शो ऑफ की बात कर रहा था, ये लोगों के जज करने से कुछ नहीं होता। अगर ये खुद की नीयत होती है, मैं अगर चैरिटी कर रहा हूँ फॉर एग्जांपल, ठीक है, अगर मेरी इंटेंशन अच्छी है, मैं इसलिए तुम्हें बता रहा हूँ कि तुम उससे सीखो और तुम भी शुरू कर दो ये काम। मेरी इंटेंशन का अल्लाह को पता है ना, ठीक है, लोग जो मर्जी कहते रहे हमें क्या। लोग कहते हैं कि आप I've seen it so many times, someone's done a good thing on social media publicized it on social media, yeah, you know, to create awareness, कि लोगों को दिखाएं कि यार ये भी चीज़ें दुनिया में आप लोग कर सकते हैं, you know, humanitarian work and stuff. अगर for example किसी, one thing I don't like is अगर आप किसी for example homeless person को खाना दे रहे हैं, आप उसके सामने फेस में वीडियो बना रहे हैं, इसकी it's quite contradictory to what you're trying to do, okay? लेकिन ये चीज़ें lost what I was gonna say now. नहीं, इसका मैं बताता हूँ, मैं समझ गया हूँ क्या कहना चाह रहे हो। ये जो हम बात कर रहे हैं ना शो ऑफ की, ये जो भी सुन रहे हैं हम उसे बता रहे हैं कि आपने किस तरह बचना है इस इंटेंशन से। ये नहीं मैं कह रहा कि आप लोगों को इस बेस पे जज करना शुरू कर दें कि यार तुम ये अच्छा काम कर रहे हो अगर तो शो ऑफ के लिए कर रहे हो सिर्फ, या नाम कमाने के लिए कर रहे हो। ये आपके अंदर आपने एक सेंसर लगाना है इसका। जब आप कोई अच्छा काम करें तो उसको जब आप बताने लगे ना, तो उस बताने से पहले थोड़ा सा सोच लें एक दफ़ा कि क्या ये मेरी इंटेंशन ये है कि इसकी वजह से दूसरे लोग अच्छा पॉजिटिव इम्पैक्ट जाएगा, या मेरी इंटेंशन ये है कि मेरा नाम इसकी वजह से ऊंचा होगा। अगर तो सेकंड वाला काम है ना, तो फिर वो छोड़ दें काम। मतलब कई दफ़े इस तरह भी होता है ना, ये पता है, अगर हम ऑनेस्ट हों ना, तो ये बात आज तक हर किसी के दिल में आती है कि जब आप वो फॉर एग्ज़ाम्पल किसी महफिल में बैठे होते हो ना, ऐसा होता है कई दफ़ा कि अगर आप किसी उलमाए कराम की महफिल में बैठे हो तो नमाज का टाइम होता है, तो आप भी बड़े आगे आगे होकर उठते हो कि यार वो समझेंगे कि ये भी अच्छा है। यस, ऐसी बात हर बंदे के जहन में आई है। तो मेरा पर्सनल ख्याल ये है कि अगर इस तरह की कोई बात हो ना, तो यू शुड रादर उस टाइम पे वो अमल करने की बजाय आप वो अमल अकेले में कर लो, बजाय इसके कि, क्योंकि अब आपने अगर वो अमल किया ना, तो वो तो आ जाएगा उसमें, शो ऑफ में आ जाएगा, ठीक है, जिसकी नीयत ही और तरफ निकल जाएगी। बजाय उसके कि उस टाइम वो काम करो, आप उस टाइम अब उस काम से हाथ खींच लो और बाद में अकेले कर रहे हो सिर्फ अल्लाह के सामने, ताकि अल्लाह को पता हो कि यार ये किस वजह से, अल्लाह को तो पता है ना कि आपने किस वजह से वो आप बैक ऑफ किया आपने। आई थिंक वन ऑफ द सबसे आज हमारे जनरेशन में, हमारे लाइफ टाइम में एक जो शख्स जिनको मैं बहुत हाईली रिगार्ड करता हूँ इज ईदी, एंड व्हेन ही पास्ड अवे मैंने ज़्यादा मतलब कि रिसर्च वगैरह किया, क्योंकि मुझे पता था वो कौन है और उनका कैरेक्टर वगैरह, लेकिन जब मैंने ज़्यादा रिसर्च किया तो मैंने यही सोचा कि अगर मैं उनके शूज़ में होता और मैंने ये इतनी ज़्यादा यू नो अटेंशन अराउंड चैरिटी एंड ऑल दिस थिंग, शायद मैं आई वुडंट बी लाइक हाउ ही इज़ यू नो, इतनी ह्यूमिलिटी ना होती, ना होती, एंड इट्स आई वाज बीइंग ट्रूथफुल टू माय सेल्फ यू नो, एंड यू नो समबडी, वो एक ऐसे शख्स थे जिन्होंने पूरे पाकिस्तान में, उन्होंने यू नो दे क्रिएटेड इंफ्रास्ट्रक्चर ऑफ चैरिटी, तो एम्बुलेंसेस एंड ऑल काइंड्स ऑफ थिंग्स, एंड इफ यू लुक एट हिज हाउस एंड द वे ही लिव्ड हिज लाइफ यू नो यू'ड बी शॉक्ड, इट्स नॉट ही वाजंट अ नॉर्मल पर्सन। अब पता क्या है, हम कई दफ़ा ऐसा सोचते हैं ना कि मैंने ये काम करना है, फॉर एग्जांपल कि मैं सोचता हूँ कि जी मैंने इतनी फैमिलीज़ का ख़र्चा उठाना है, ठीक है, फॉर एग्ज़ाम्पल कोई भी सोचता है, और वो कहता है कि यार मैं जब इस स्टेज पे पहुँचूँगा ना फाइनेंशली, तब मैं शुरू करूँगा। ईदी साहब ने ऐसा नहीं किया था, उनकी जब वो शुरू में उन्होंने जो भी काम उन्होंने शुरू किया था ना फर्स्ट डे से,
जो भी उनको चीज़ मिलती थी ना, तो वो स्प्लिट करके उस टाइम उन्होंने वो शुरू कर दिया था अपना सदका खैराज, या जो भी जिस तरह चैरिटी होती है, उन्होंने उस टाइम शुरू कर दिया था। इट्स ऑल अबाउट द नीयत, इट्स नॉट अबाउट कि तुम एक बंदा लाख दे रहा है या करोड़ दे रहा है, ये सारी नीयत पे डिपेंड करता है। आपने तो मतलब ये चीज़ भी आपकी और अल्लाह के दरमियान है ना, या के लोगों के बताना है कि यार मैंने 1 करोड़ इसके लिए दे दिए और 1 करोड़ समथिंग। आई रियली फील अबाउट इज़ यू नो मस्जिद में आप जब जुम्मे में जाते हो ना, जुम्मे को जाते हो खास तौर पे, कि इस बंदे ने इतने पाउंड दिए हैं, इस बंदे ने इतने, दैट्स ऑलराइट, बट इसमें जो मुझे पता है किधर ज्यादा खुशी होती है, जब आता है कि एक अननोन बंदे ने इतने पैसे दिए और नाम बताने से मना किया। व्हाट डू यू थिंक इसमें लॉजिक क्या होगा, जो जो शख्स अपना नाम बताता है इसमें लॉजिक क्या? ओके फॉरगेट द शो ऑफ साइड, इसमें और क्या बेनिफिट इसमें क्या हो सकता है? ये हो सकता है कि उसको उसको जानने वाले जो हैं वो उससे मतलब थोड़ा सा असर लें। देखिए नियत तो उसकी है ना, हमें नहीं पता वो क्या किस इस बंदे ने इतना दिया है इससे बढ़कर हाँ हमें देना चाहिए, मतलब वो तक्वा है। ये थोड़ी डॉजी सी नियत नहीं है कि वो उसको ईगो एक किस्म का बैटल कर रहे हैं, उसकी डोनेशन को बैटल कर रहे हैं। आई टेल यू वन थिंग, दोनों तरह। अब देखो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था ना कि तुम में से बेहतर वो है जिसका तकवा बेहतर है, और तकवा में एक दूसरे से बढ़ने के लिए मेहनत करो। ठीक है, हजरत अबू बकर सिद्दीक जो थे ना, सॉरी हज़रत उमर फ़ारूक, वो अब मुझे पूरा वाक्या याद नहीं है, लेकिन एक दफ़ा शायद उन्होंने हज़रत अबू बकर से कहा था कि आप मेरी ज़िंदगी की सारी सारा कुछ ले लो जितने मेरे अमाल हैं। तो वो जो गारे सोर वाली एक रात है ना, वो आप मुझे दे दो। उन्होंने कहा था नहीं। फिर जब वो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ खलीफा बने थे ना, तो वो एक मतलब आउटस्कर्ट ऑफ द जो सिटी थी, उधर एक बूढ़ी औरत थी जो देख नहीं सकती थी, मतलब ब्लाइंड थी। तो उसके घर वो रोज़ जाते थे हज़रत अबू बकर एज़ अ खलीफ़ा, उसका सारा घर साफ़ करते थे, उसको करते थे खाना बनाते थे और उसको खिलाते थे। अब उसके दांत नहीं थे तो वो क्या करते थे, पहले वो खाना खुद चबाते थे ताकि वो नरम हो जाए और फिर उसको खिलाते थे। ठीक है, इसी तरह हज़रत उमर ने उनको देखा कि ये किधर रोज़ जाते हैं। फिर इस तरह एक दफ़ा गए तो उधर पता किया, देखा कि ये हज़रत अबू बकर इस तरह मतलब कर रहे हैं जब से खलीफा बने हैं। फिर जब हज़रत उमर की बारी आई ना, तो हज़रत उमर गए उधर, उसी तरह सफाई की, खाना बनाया। खाना जब दिया ना, तो खाना ज़ाहिर है पहले हज़ूर से वो हज़रत अबू बकर तो ख़ुद चबा के उसको नरम करके देते थे उस बूढ़ी औरत को। जब उन्होंने नवाला पूरा एज़ इट इज़ दिया ना, तो उन्होंने कहा कि वो बूढ़ी औरत ने कहा ये किस तरह का खाना आज मुझे दे रहे हो। तो हज़रत उमर ने शायद उन्हें बताया कि अब मैं उमर हूँ, दूसरा खलीफा हूँ। तो उन्होंने कहा तो अबू बकर ने तो मुझे आज तक इस तरह का खाना नहीं दिया था, उसे पता था कि मेरे दांत नहीं है तो वो मुझे नरम करके देता था। तो हज़रत उमर उधर रोने लगे, कहने लगे कि अबू बकर आपने जो आपके पीछे आने वाले लोग हैं ना उनके लिए बड़ा सख्त इम्तिहान छोड़ दिया है, मतलब उस लेवल को अब कौन क्रॉस करेगा। इसका एक एग्जांपल अगर मैं दूं तो वन थिंग आई डू अंडरस्टैंड, जो लोग इश्तिहार करते हैं, एडवर्टाइज़ करते हैं कि किन चैरिटी को वो इधर सपोर्ट कर रहे हैं या किस चैरिटी को वो डोनेट कर रहे हैं, अगर कोई इन्फ्लुएंसर है ठीक है और वो प्रमोट करता है कि मैंने इस चैरिटी को दिया, या अगर आप गो फंड मी फॉर एग्जांपल जाएं और वो कैंपेन रन कर रहे हैं या उसके नीचे आप देखें उन्होंने डोनेशन किया है, तो उनके जो फॉलोअर्स हैं उनको भी एक किस्म का कॉन्फिडेंस मिल सकता है कि ये बंदा इस चैरिटी को सपोर्ट कर रहा है और ये चैरिटी शायद इफ़ दे होल्ड दैट पर्सन इन हाई रिगार्ड और वो कुछ प्रमोट कर रहा है, तो वो फिर उनके साथ उस चैरिटी के साथ मोर इंक्लाइंड होंगे, उसके बारे में रिसर्च करेंगे, और ये एक किस्म की दावत भी हो सकती है। लेकिन वो अलग है, क्योंकि वो तो चैरिटी स्टार्ट कर रहे हैं और लोगों को कह रहे हैं कि आओ आओ डोनेट करो, वो ये नहीं कह रहे कि मैं ये कर रहा हूँ, मैं ये डोनेट कर रहा हूँ। वो कह रहे हैं कि ये मैंने पेज सेटअप किए, जैसे हमारे अंकल हैं शौकत अंकल, यू नो उनका वो पाकिस्तान में प्रोजेक्ट्स वगैरह कर रहे हैं, तो वो उन्होंने स्ट्रक्चर बनाया है फॉर हम जैसे लोग जाकर हम डोनेट करके और वो घर वगैरह बना रहे हैं और ऑल दीज थिंग्स यू नो, सो आई थिंक दैट्स अ लिटिल बिट डिफरेंट, क्योंकि वो ये नहीं कह रहे कि मैं ये दे रहा हूँ, वो ये कह रहे कि मैंने ये
बनाई है? नहीं, वो खुद भी अगर करते कहते हैं। भी हैं अगर कोई नहीं कोई कहता भी है तो आई डोंट थिंक इट्स नेसेसरली अ बैड थिंग, क्योंकि वो कह रहे हैं कि मैंने दिया है, मैं इस पर ट्रस्ट करता हूँ, और लोगों ने देख के कह सकते हैं ठीक है ये बंदा इसने इधर दिया है मैं भी इधर देता हूँ, बिकॉज दे हैव कॉन्फिडेंस इन दैट पर्सन। या या, बट आई थिंक वो जो कहते हैं कि फलाने फलाने ने इतना कुछ दिया है, इतना दिया है, वो अलग बात है। वो देखें, बहरहाल हम उस पर बात नहीं कर सकते क्योंकि वो देने वाली की नीयत है, ठीक है। ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इस पे हम पहले भी मैंने जो बात की थी ना शो ऑफ की, और फिर साथ ये कहा था कि वो दूसरों को जज करना शुरू कर देते हम हैं। उनको ब्लेम नहीं करते हम, मैं इन माय ओपिनियन एवरी मॉस्क जो ये अनाउंसमेंट करती है वो अपने आप से वो अनोनिमसी डोनेशन का कहे दैट माइट पुट ऑफ सम पीपल फ्रॉम डोनेटिंग, क्योंकि उनकी शायद और कुछ इंटेंशन हो जो डोनेट करते हैं, लेकिन मॉस्क को ये अनोनिमस रखना चाहिए टू प्रोटेक्ट दैट पर्सन इन माय व्यू। क्योंकि वो है ना वो हदीस जो अगर दो तो एक राइट हाथ से दो तो लेफ्ट को ना पता हो, पर एक हाथ से दो तो दूसरे को ना पता हो। आई डोंट नो व्हिच अब टाइम हमारे पास कम है तो इसका कैन आई से वन थिंग क्विकली एंड इट्स इंपॉर्टेंट। इधर इंग्लैंड में जो होमलेस लोग होते हैं ना टाउन वगैरह में बैठे वगैरह, मैंने कई लोगों को सुना है पाकिस्तानी लोगों को जब यू नो व्हेन यू पासिंग देम दे और वो भीख मांग रहे हैं, या तो वो ये कहते हैं कि नहीं ये जिस ये अल्कोहल वगैरह और ये ड्रग्स वगैरह पे दे देंगे। एंड ये मैं इसलिए कह रहा हूँ कि इट्स वेरी रेलेवेंट टू अस, या सो आई थिंक व्हाट पीपल लोगों को ऐसा करना चाहिए कि अगर कोई नज़दीक कोई टेक अवे वगैरह हो या ऐसा कुछ हो, खाना ले दो। आप इस बात को आजमा भी सकते हैं, क्योंकि जब मैं यूनिवर्सिटी में था एंड मैं ये अपने आप को शो ऑफ करने के लिए नहीं कह रहा, ये मैं एक लेसन के लिए कह रहा हूँ कि जो आपने अभी बात की है कि आप उसको खाना वगैरह ले लें, अगर आप आजमाना चाहते हैं कि ये होमलेस बंदा वाकई भूख है या नहीं, अगर आपको उसको खाना ला के दें और अगर वो ठुकरा दे तो आपको पता चल जाएगा। ऐसे यूनि में एक दफ़ा हुआ था कि मेरी जो सर्कल फ्रेंड्स हैं हमने वो खाना ला के दिया और लेकिन हमें पता चला कि वो उसने खा लिया था जिधर से भी, लेकिन उसको सिर्फ पैसे चाहिए थे, और इससे पता चल जाता है कि वो अगर ड्रग्स में जा रहा है उसको ड्रग्स के लिए पैसे चाहिए या वाकई वो भूख है। या लेकिन कई बार ऐसे भी होता है कि वो मुझे भी पता है, मैं आई डोंट वांट टू से दैट मैं कर रहा हूं, आई एम सेइंग बंदे को पता होता है शक्ल वगैरह से उनकी द वे दे आर या कि वो किसके ऊपर। ये जो लोग ड्रग एडिक्ट्स वगैरह होते हैं उनको भूख लगी भी हो तो वो पैसे दे वुड they much rather spend it on drugs, yeah? Lekin aap unke liye, because they need food at the end of the day, unko food chahiye, agar unhe nahi pata unhe chahiye, lekin unhe chahiye, kyunki wo, they're addicts and stuff. So aap khud ko apne andar, you shouldn't really judge people, you know, you shouldn't really say, वो ड्रगी है ये वो, हमारे पाकिस्तानी काफ़ी ऐसे करते हैं। हाँ बिल्कुल, आप अपनी नीयत से दे लें, अगर वो ठुकराते हैं तो वो ठुकरा रहे, आप उसको फिर अब्यूज़ ना करें। आई मीन यू कैन थिंक टू योरसेल्फ कि शायद इसको भूख नहीं थी, ये ड्रग के लिए ले रहा था, लेकिन आप उसको उस बात पर शर्मिंदा ना करें, आप उससे कहें ना आपकी सोच है आप अपने साथ रखें। अच्छा अब टॉपिक ख़त्म करते हैं इस बात पे कि एक तो पहली चीज़ ये कि अगर किसी को मतलब हो सकता है हम में से किसी भी की बात बुरी लगी हो तो वी आर रियली सॉरी, हम जस्ट अपने व्यू यहाँ पर बता रहे थे, ठीक है। और दूसरी बात रही कि हम किसी यहाँ पे फिरके को रिप्रेजेंट नहीं कर रहे थे, दिस इज़ द रिलेशन विद गॉड। किसी भी फिरके का बंदा होगा उसका रिलेशन अल्लाह से ही बनेगा, ठीक है। और अब आपने जब रिलेशन अल्लाह से बनाना है ना तो बड़ी तकलीफ़ों से गुजरना पड़ता है। अब आप फॉर एग्ज़ाम्पल वो जो होते हैं ना दुनिया में डिफरेंट एंटरप्रेन्योर्स होते हैं, वो जब अपना बिज़नेस क्रिएट कर रहे होते हैं तो उनकी एक सक्सेस स्टोरी होती है जिसमें सिर्फ पीछे क्या होता है डिफरेंट वो नाकामियाँ होती हैं उनके पीछे, ठीक है। अल्लाह के साथ आपने जब रिलेशन बनाना है ना तो अल्लाह शायद आपको टेस्ट भी करेगा कि वाकई बंदा ठीक है कि नहीं, या वैसे ही है। टेस्ट तो जाहिर है, अब आपने सारी ज़िंदगी इस तरह गुजार रही है, ये नहीं मैं कह रहा कि सब कोई टेस्ट करता है, कई दफ़ा होता है कि अल्लाह करम करता है तो खुद ही मतलब बंदा उसके करीब हो जाता है, और कई दफ़ा टेस्ट में भी डाल देता है। बात सिर्फ इतनी है जो भी आप अमल करें ना उसको अपने और अल्लाह के दरमियान रखें, अल्लाह पे ट्रस्ट इतना करें कि उससे कह सकें कि या अल्लाह
मेरा ये मसला है, आज से ये तेरे सामने है, तू इसका मालिक है, ठीक है। अब एक चीज़ जो मैं लास्ट में कहना चाहूँगा कि जब आप अल्लाह से रिलेशन बिल्ड करते हैं ना, तो आपको दो तरह से पता चल जाता है कि आप सही ट्रैक पे हैं कि गलत ट्रैक पे हैं। आपने पहाड़ी देखी है ना, पहाड़ी जब पहाड़ी पे बंदा ऊपर चढ़ता है तो किस तरह चढ़ता है, आगे थोड़ा सा झुक के चल रहा होता है, ठीक है। ऊपर जाने के लिए झुकना लाजमी है, आजजी आप में आना लाजमी है, और जो बंदा नीचे आ रहा होता है किस तरह होता है, ऐसे होता है, अकड़ा हुआ होता है, उतरता देखे है ना, तो उससे आपको पता चल जाता है कि आप ऊपर जा रहे हो कि नीचे आ रहे हो। आप जो अमल कर रहे हो उससे आप में आजजी आ रही है कि उसकी वजह से आप में गुरूर आता जा रहा है, तो उधर से आपको पता चल जाएगा कि आप सही ट्रैक पे हो कि नहीं हो। एंड मैं माजरत चाहता हूँ कि मेरी उर्दू इतनी अच्छी नहीं है अवैस की, तो यू नो वी शुड डू दिस अगेन, क्योंकि पता है क्या, इसमें लैंग्वेज का मसला ही नहीं है। मैं यहाँ पे पैदा नहीं हुआ ना, मैं भी आपके साथ इंग्लिश में बैठता हूँ ना, लोग लैंग्वेज आपके यहाँ पे, मैं कोई वो इंग्लिश ग्रामर का वो एग्जाम देने नहीं बैठा होता, इट्स अबाउट व्हाट यू वांट टू से, उसमें आप कनेक्ट कर सकते हैं पीपल के साथ। कितने स्पीकर्स हैं जो मतलब वो बॉर्न एंड ब्रॉट अप इन डिफरेंट कंट्रीज होते हैं, लेकिन यहाँ पे आके आपको इंग्लिश में लेक्चर्स भी देते हैं, आप कनेक्ट भी करते हैं, इट्स ऑल अबाउट व्हाट यू आर फ्रॉम हियर, एंड जो आप बात कह रहे हैं वो दिल से कह रहे हैं तो कनेक्ट कर जाती है पीपल। एंड आई एम गोना ट्राई, लाइक आई एम नॉट, डेफिनेटली गाइस आपकी बहुत मेहरबानी, आप हमें सह रहे हैं इतने एक घंटे से हमारी ये उर्दू वगैरह, लेकिन आई जस्ट डिलीवर्ड अनएक्सपेक्टेडली टू द बॉयज, और ये लेकिन अगर मैं इसके बारे में अगर पहले मैं बात करता तो आप लोग अग्री नहीं करते, मैं खुद ना अग्री करता, लेकिन थैंकफुली वी गेव इट टेस्ट टुडे, और अगर आपको ये पसंद हुआ तो हमें बता दें, हम इंशाल्लाह फ्यूचर पॉडकास्ट में भी उर्दू एक्सप्लोर कर लेंगे, ठीक है। अस्सलामुअलैकुम। अस्सलामुअलैकुम। अस्सलामुअलैकुम।